इस तरह से टाइल लग जाएगा आपका। ये टाइल लग जाएगा पीछे का आपका। एक बात और ध्यान रखनी है आपने, ये काली सी गोटी होती है ना, जो कस्टमर वो से फेंक देते, समझ नहीं आते कहाँ लगानी है। ये गोटियाँ यहाँ लगती हैं आपकी। ये गोटी लग चुकी है, अब हैंडल लगने वाला है। ये वायरिंग आपने यहाँ लगानी है और हैंडल कुछ इस तरह से आपने ये वायर अंदर करनी है। सबसे पहले ये वायरिंग अंदर हुई और हैंडल इस प्रकार से आपका लग जाएगा। आप देख सकते हो ये कंप्लीट हो चुकी है, रॉड लग चुकी है। अब ये बील लगेगा। सबसे पहले आपने कवर चढ़ाना है इस तरह से, फिर दूसरा चढ़ाना है। ये तैयार हो चुका है। अब आपने ये सबसे पहले मडगार्ड लगाना है इसके अंदर। देख सकते हो मडगार्ड लग चुका है। अभी रॉड आएगी। अब ये रॉड इसके अंदर से डाल के ऐसे लगानी है आपने। अब आप देख सकते हो कि ये लग चुका है। अब बारी है पीछे की। ये बैग आपने इस तरह से लगानी है। ये बैग लग के 2 पेच लग जाएंगे। अब ये 2 पेच एक लग गया। लग चुका है। अब आपकी बारी है इंडिकेटर की। ये इंडिकेटर पेच लग चुका है। बारी है